गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग नमस्कार मित्रों गुड मॉर्निंग नमस्कार नमस्कार गुड मॉर्निंग नमस्कार, गुड मॉर्निंग मित्रों गुड मॉर्निंग हैप्पी दिवासो हैप्पी दिवासो आज दिवासो से तो आप प्रकृति ने आधीन छे प्रकृति ने आधीन छे प्रकृति थी कोई मोटू नहीं संसार में हैप्पी दिवासो आप बाप दादा પ્રકૃતિને માનતા હતા જે કંઈ ઝાડ બીડ છે એને માનતા અને ભક્તિ કરતા હતા અને દીવાસો કરતા હતા બે રીતનો ભાઈ બે રીતનો એટલે દીવાહાના દાડે હવા રમોન નાઈ ધોઈ અને જેને માનતા હોય એને બે મિનિટ ધ્યાન ધરી દેતા बफोर बसे बोकड़ो कापता गांधी बोले आजे अमारे पसे, पसे काप अमारे तो आज हमारे पशे बफोर पसे तो अमे बोकड़ो काफी अमरा डूंगी फलिया में तो ना तो पाक पा जटला सूला होटला पुहाट मोकल है ये खास दिवाहनी परंपरा है यहाँ आज आप सत्य हाँसी बात थे એ હાસી વાસી કરવાની હોઈએ બરાબર ભજન કરી દઈએ આજે બે મિનિટ થોડી વાર તો આપ મારી હાથે જોડાયેલા બધા રહેજો આપણે દીવો દહી કરી અને ભજન કરીએ તો પછી આપણે આખો દાડો સારો જાય થોડા गुरु ने मानता था भाई अपना बाप दादा सत्य वस्तु स्वीकारता था रब्बा वाला गुरु हासी बात निवा है जो अपना बालिया पूजा करता था जो आमड़ा है गुलाब ना फूल है आ गुलाब आवे भाई ये बाप दादा मानता था मोर ने पीछे असत्य वस्तु है બે મોર દે પીછે આવે છે આજા પણ આપણે મોર દીસી અહીં એટલે મોર પીછ અને આ આપડી આ બરાડી છે આ જોહર આ મોર છે આ હં આ મોર તો જો આપણે કા લખી દીધું ને કે ભઈ કોવા માં કબૂતર બોલે કોવા માં કબૂતર બોલે વડલે બોલે મોરે લો बडले बोले मोरे लो मा कबूतर बोले कुआ मा कबूतर बोले बडले बोले मोरे लो बड़ले बोले मोरे लो जागो मारा दास साहेब जागो मारा दास साहेब दीवा हो जगाड़े हो दीवा हो जगाड़े हो जागो मारा भाइयो बेनो जागो मारा भाइयो बेनो प्रकृति जगाड़े हो प्रकृति जगाड़े हो मित्रों अपने हवे से दीवो कर दिए है ये तो हलगा जो दीवो दास साहब देख जो आ सिद्ध बंदगी साहब बोलता रहे जो आज वो भाई हमें काम कर ये तो मैं आम कर जो पाई आ के अच्छी वस्तु भाई यार तू नथी भैया, यार सत्य ने स्वीकारी हुई हमें यार आ के जो पान तो हम पड़ी जाए इम मिल दीजिए जो है जो है हाँ मारो हाथो हो आज आम काल्पनिक वार्ता नहीं पाई हाँ जी हाँ बोलो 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 हाँ ये हमने ये प्रकृति ने अधीन पद ही कर दिया है ये हम सबसे पहले ये हम हमारे परंपरा है सत्य को हमने स्वीकार किया है ये सत्य बात है ये गलत चीज नहीं है ये बिल्कुल सही बात है ये लैम्प दिस इज द लैम्प द तो लैम्प अने जोत अने हमारे पिलम एम के आजागो दिवो हूँ ना अंतर साठी दीजिए है जे अपान बल नाम ते वाजुदी बहारो अंतर लाओ से मनाल तो इनो एलो कुओ साठी हम हां बस छु आम आजाला बड़ा आदि वहनो हमें आ कर जे पाए એટલે હબર હવરા મે પહેલી પરબાદમાં પછી મોર પછી જેમ કરતામ ધમકરજો પણ આ સત્યનો સ્વીકાર હે એ સત્ય કા સ્વીકાર હે હમ ઇસ તરીકે સે અબી ય अब हम मैं विनंती करता हूं साहब जी को हाँ, हाँ हाँ ये थोड़ा सॉन्ग गाएंगे द सॉन्ग ट्राइबल सॉन्ग पहला आराधना करेंगे दो पंक्तिया कबीर साहब की कबीर खड़ा सबकी मांगे खे कबीर खड़ा बाजार में अंध सब की मांगे खैर ना करु से दोष दी ना कहु से वे कबीर कहे कमाल को कबीर कहे कमाल को तो बतासी नर धोखा निकले कहा साहिब को बंदगी दोस्तों दिवसों है हम केवल ही केवल माता पिता और गुरु की पूजा करते हैं और गांव खेड़ा की हमारी जो माता है उनकी पूजा हमारे दादा परंपरा में करते हैं लेकिन आजकल तो मैंने सोचा बाजारों में इतनी बड़ी बाढ़ बिल है बाढ़ बिल है क्या हुआ क्या नहीं हुआ क्या है जो हुआ भी अच्छा हुआ कुछ भी काम काज करो लेकिन माँ बाप ही सर्वोपरि है ये अपना गुरु है कबीर साहब है गोविंद गुरु है ज्योतिष और भगवान है कोई पांडुरंग शास्त्री है जिसको जी मानता हूँ लेकिन वो गुरुओं ने समाज के लिए ये सत्य है ये घंटे बलि ये पीस पीस अनाज खाते हैं अप, अपन लोगे, सबसे अच्छी गलती है भाई ये बात सही है आजकल ये भाई मैंने देखा है मैं बात नहीं करना चाहता लेकिन बिल्कुल सही बात है और किसी की आस्था पे मैं कलंक नहीं लगाना चाहता लेकिन आजकल लोग युवा वो हमारे पढ़ाई लिखाई का वक्त है लेकिन वो छोड़कर आज 10 दिन तक पद हो गए हैं उनका मैं क्रांतिकारी विचार छेड़ा है बीच में लेकिन वो उनके पीछे मत पड़िए मत पड़िए माँ बाप को रोटी दीजिए मेरे भाइयों दास सर इसके बारे में क्या कहते हैं आप माँ बाप माँ बाप को रोटी चाहिए हाँ माँ पिता की सेवा करो दूसरी सेवा मत करिए और ये दस दिन तक भूखे रहे और आस्था रखते हैं मगर दस दिन तक तो पढ़ाई छोड़ के यही काम करते हो फिर बाद में गणपति आएगा बाद में अम्बे माता सब त्योहार तो आता ही रहता है त्योहार में मन लगाना वो बात अच्छी नहीं है पढ़ाई में ध्यान दो ये युवा बच्चे सब पढ़ाई लिखाई का दिन है तब तो ये सब यही करते हैं तो पढ़ाई में नहीं है तो कैसे आगे बढ़ेंगे नौकरी तो मिलेगी नहीं आपके कितने लड़के हैं हमारे तो तीन लड़के हैं अब क्या करते हैं तीन लड़के तीनों तीन डॉक्टर है तीनों तीन डॉक्टर है अच्छा और बहु वो भी डॉक्टर है ओह होने आप हम टीचर थे मगर अब रिटायर हो गए हैं दोनों पति पत्नी हाँ, दोनों पति पत्नी देखो मेरे भाई साहब एक उन्होंने जो ये मूर्ति पूजा में पीछे पड़े हो तो उनका तीन लड़का और तीन बहु और दोनों पति पत्नी बराबर तो उन्होंने बहुत ही सर्जन किया तो वो तो ये ये माता उनके दस दिन तक व्यापारियों का दरा होता है व्यापारीकरण होता है इसके पीछे रक्षाबंधन आ जाएगा इसके पीछे गणपति आएगा इसके, इसके बाद में ये अम्बे माता आ जाएगा इसके बाद में तो बहुत ही त्यौहारों त्योहार आ जाएगी ये युवा वो पढ़ाई छोड़कर ये काम कर रहे हैं उनको युवाओं को पढ़ो कल मैंने बहुत ही युवाओं बाजार में और मैंने कहा कि आप कहाँ तक पढ़े लिखे बार फेल कुछ बोले दसवीं फेल कुछ बोले मैंने एफ वाय तक किया है छोड़ दिया है तो ये क्या लिया है मूर्ति लिया है क्या करोगे हम पूजा पाठ करेंगे हा भाई करो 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 ये बनियाओं का धरा होंगे ये कंदो लोग है वो पेंडा की बिक्री करे फूट वाले का फूट बिचाएगा यार कुछ कुछ लोग होते हैं हमारे बाजार में उनका तो धंधा सही ढंग से चलेगा उनको मैंने बोलता सेठ व्यापार कीजिए व्यापार करो और बिलों को लूटो हमारे वालों को गरीबों को लूटते रहो लूटते रहो कहाँ तक लूटोगे है एक दिन आएगा आपको भी लूट लेंगे आ, एक दिन आएगा मैंने कल व्यापारी को बोल दिया कि एक दिन आएगा तो हमारे भी आपको, आपको लुट लेंगे आपको लेंगे दुकान पे आते हैं तो उनको एक बात रखो कि आप पढ़ाई करो युवाओं को युवती तो को ये सुना ये तो है सब कुछ है लेकिन आप पढ़ाई में ध्यान दीजिए ये बात मैंने चेहरा था ये सारा बकवास वाली बात है मूर्ति के पीछे पढ़ते कहाँ है मूर्ति के पीछे कोई देवता नहीं है माँ बाप को तो दासा कपड़े नहीं लेते नहीं। एक कपड़े लेते नहीं है माँ बाप को ये मेरा विचार है माँ बाप के पहला पूजा कीजिए वही वो, वो भगवान है हाँ। और गुरु है गुरु ने ज्ञान दिया है ये गुरु है तो गुरु ने कुछ ज्ञान दिया है इसमें ज्ञान की बात आएगी इस किताब में क्या है ज्ञान है ज्ञान है तो ये ज्ञान देखो ज्ञान की बात रखो कल मैंने चार वेद देखा वेदों के बारे में छोड़ दिया पत्र के देखा भाई दशामा लिखा तो कोई चारे चार चार ऋग्वेद जो के सामवेद अर्थवेद चारों चारों वेदों में किसी जगह पे उनका उल्लेख नहीं है हां आस्था है आपकी तो वो करो हमको कोई वांदा नहीं है लेकिन उनके पीछे ज्यादा मत पड़िए बराबर कि तासाहेब बराबर बराबर जोहार द्वार को बुरा लगे, लगे तो माफ करना सही बोलना हमारा पवित्र धंधा है फर्ज है सही इतिहास से अपना माता पिता की सेवा करो माता पिता को दो दो या तीन टाइम रोटी दो उनको चुंदरी दो उनको कपड़े दो उनको खिलाओ माँ बाप को काजू द्राक्ष बदाम अखरो माँ बाप के तो कभी बदाम ना खिलाते काजू नहीं खिलाते सर केले नहीं खिलाते हे हेलो ये घर तो इसके लिए मेरा वादा है और मैं सही इतिहास में जानता हूँ आने वाले वक्त में कुछ लोग बोलेंगे मेरे को छेड़ेगा तो मैं सही बात बता दूंगा मैं जानता हूँ वो वही बात मैं रख दूंगा नमस्कार वंदर अभी फसल का समय है दीवासा की शुभकामना जो ही करते हो वो करो अपनी परंपरा करो ये तो सवेरा है सवेरे में हम ध्यान दर्ज है सच की बात जोहार सत्यनाम साहेब बंदगी